हाँ जी, नमस्कार। दिस इज़ अंकुर दिस साइड फ्रॉम नॉलेज ट्रेवल फन एंड फीडबैक। आज हम बात करेंगे इस्तांबुल शहर के इजिप्शियन मार्केट और उसके चारों ओर फैले हुए मार्केट के बारे में। ये वीडियो मैंने बनाया है अपनी छोटी सी एक विज़िट जो कि मैंने टर्की के शहर इस्तांबुल में की है। ठीक उस समय जहाँ पर आपने सुना होगा 6 फेब को एक भयानक भूकंप आया था। बहुत ही दुर्भाग्य की बात थी कि लगभग 60,000 लोगों ने तुर्क और सीरिया के शहर में अपनी जान को गंवाया है। लेकिन चूँकि कुछ कमिटमेंट मैं पहले ही दे चुका था, अपने इस ट्रिप को मैं कैंसिल नहीं कर पाया। बहुत दुर्भाग्य की बात है कि हमने कई भाइयों बहनों को, बच्चों को उस अर्थक्वेक में खोया है। अगर हम इस वीडियो की बात करें तो ये वीडियो है इस्तांबुल शहर के ही इजिप्शियन मार्केट का, जहाँ पर आपको अनोखे दुनिया भर की रोचक चीज़ों को देखने का अनुभव मिलता है। इस मार्केट को मिस्त्री बाज़ार ही रीज़न है कि आप कई चीज़ें यहाँ पर देखेंगे जो कि हम लोग जो घर बनाने के लिए या कारपेंटरी के लिए यूज़ करते हैं दिखेंगी, इसलिए इसको मिस्त्री बाज़ार या कपाल चार्शी के नाम से भी जाना जाता है। ऐसा बोला जाता है कि मार्केट का इतिहास लगभग 550 साल पुराना है और ये एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्थलों में एक है। यह बाजार मुस्लिम आध्यात्म और स्थानीय फोकलोर का अद्भुत मिश्रण है और जब आप इस वीडियो को देखेंगे एंड तक तो आपको कई ऐसी अजीब चीज़ें मिलेंगी जो शायद आपने दुनिया की किसी और मार्केट में देखने को कभी देखी होंगी। यहाँ आपको सऊदी अरब, तुर्क, मिस्र जैसे रोचक और सुंदर विस्तारों का और सुंदर वस्तुओं का विस्तार भी समझ आता है। अगर आप शौकीन हैं खाने के तो यहाँ पर आपको स्ट्रीट फूड से लेके तो यहाँ की अलग अलग कंट्री के बहुत ही अच्छे फूड्स आप यहाँ पर टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप ज्वेलरी, उपहार, चाय, मसाले आदि सामान भी खरीद सकते हैं। इस मार्केट में घूमना आई बोल सकता हूँ कि एक बहुत ही बेहतरीन अनुभव रहा है। शुरू में मैंने सोचा था कि इस वीडियो को रिकॉर्ड नहीं किया जाए, लेकिन जब मैंने देखा कि दिस इज़ गोना बी वन ऑफ द बेस्ट एक्सपीरियंस एंड आई हैव नेवर सीन such a good market, such a beautiful market in my life, and here we are finally I start capturing those moments. जैसा मैंने बोला कि अगर आप खाने के शौकीन हैं तो यहाँ पर आप अपनी पसंद के खानों का, अपने फूड का भी लाभ उठा सकते हैं। बहुत सारे रेस्तरां, छोटे फूड स्टॉल्स आपको मिलेंगे। मेरे इस वीडियो में एक छोटी सी मैंने डिश भी ट्राई करी है, ऑन द वे कैप्चर किया है उस मोमेंट को भी। इस मार्केट से ख़रीदारी करने के लिए आपको अनलिमिटेड ऑप्शंस मिलेंगे, जो भी आप चाहते हैं लगभग हर शॉप। और सबसे बेहतरीन बात है लोगों का व्यवहार। आप किसी भी शॉप में जब एंटर करेंगे तो दे आर वेरी ग्रेटफुल टू यू, दैट इज़ वेरी गुड। थोड़ा काफ़ी शोर है मार्केट में, थोड़ा संभलने के लिए बोला जाता है। कुछ मूल्य आपको यहाँ पर काफ़ी करना पड़ेंगे, जैसा कि हम वैसे इंडियन अगर बात की जाए तो इस चीज़ के बहुत ही ज़्यादा आदि होते हैं किस तरह रेट किया जाए, तो सेम यहाँ पर एप्लीकेबल होता है। मार्केट लगभग सुबह के 7 बजे स्टार्ट होता है, शाम को 10 बजे बंद हो जाता है, क्लोज हो जाता है। उसके बाद आई थिंक यू वोंट फाइंड एनी शॉप ओपन। देयर इज़ अनदर मार्केट कॉल्ड ग्रैंड बाजार विच इज़ अगेन द बिगेस्ट क्लोज्ड मार्केट इन द वर्ल्ड. I was there to view it on Sunday, so it was closed, so I had to come this market accidentally and here we are. So आइए देखते हैं इस पूरे वीडियो को अंत तक, मज़े लेते हैं इस रोचक जगह के, इस्तांबुल टर्की से। आपका अपना अंकुर। आप सभी से रिक्वेस्ट है, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए इस अद्भुत पलों को जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया है। Thank you so much for watching and spending some time on my channel. Bye. You speak English? Yes, very well. How are you? This is olive oil? Yes. Wow. This is the first time. Olive oil dedi.
Olive oil dedi. Not oil. No. What is this exactly? Yani hadi bakalım. What do you call in English? Cumin. Kümin. Very good. Not olive. Hey. İhtiyacın olmuyor. Taze buyurun, taze. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şöyle şahane efendim, buyurun. Buyurun. Köşede bir yerdeydi, küçük bir yer. Ya 10 daha ver onu. 10. Kasaya mı? 5 tane değil mi? Ha 5. Aa, Kerim Bey, 35 lira geliyor. Do I need to pay first? Ötekini ben alayım, büyüğünü. Ha 4 tane. 4 oldu. Gel lan. Ne bakmış?
bak gidiyor. مالك نفرحنا يعني؟ Yok oraya gelmedik. Sağ mı dönüyor? Hola, tenemos todo menos clientes, amigos. Bu da zor geçiniyor musun? Bu kadar şey değil. Ya şuradan çıkıp هلا اشوف لك باقي واحد ماليزي. Come on, you drink it. Hello brother. Hello. Is honey and almond without milk. Bunlar 20. Değil mi?